हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। और कैसे हैं आप? आज हम गए मार्केट, वहाँ पर हमने बहुत शॉपिंग की है और फिर हमने एक ये चॉकलेट स्प्रेड लिया है। और इसे देखकर ये लगा कि चलिए आज हम एक छोटू सा केक बनाएंगे। और हमारे पास एक ब्रेड भी रखी हुई थी, तो इसलिए हमारा काम बहुत आसान हो गया है। चलिए देखिए, हमने इसे ब्रेड को हमने गोल कट कर लिया, फिर ऊपर से हमने इस पे चॉकलेट लगाई बहुत सारी, और पनीर के टुकड़े हमने चारों तरफ लगाए, थोड़ा सा हमने डेकोरेट किया ये। और एक हमने ब्रेड को ऊपर रखा, फिर उसके बीच में हमने पनीर रखा गोल कट करके, फिर हमने उसका डेकोरेट किया। ये मीठी सौंफ होती है जो हमने चारों तरफ डाली है। और ये देखिए, हमारा छोटू सा केक बन के तैयार है। और इसका डेकोरेट हम ये बाहर भी करेंगे। ये देखने में भी खूबसूरत है और ये खाने में भी बहुत ज़बरदस्त है। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर